राधे राधे मेरी YouTube फैमिली सारे लोग ना मुझसे पूछते रहते हैं कि आप इतनी कम एज में इतना बढ़िया सा अचार कैसे लगा लेते हैं तो आज मैं आप सभी को ये राज बताने वाली हूँ कि आखिर मैं इतने कम एज में बिल्कुल परफेक्ट सालों साल खराब ना हो ऐसा मैं अचार कैसे लगा पाती हूँ तो आप वीडियो में बने रहें सबसे पहले तो आज मैं बताने वाली हूँ कि आज मैं नींबू का अचार लगाने वाली हूँ बिल्कुल ही जूसी स्पॉन्जी रस से भरा एकदम रसगुल्ले जैसा आपको लगेगा और ये आपके पाचन को भी ठीक करता है अगर आप ये नमक वाली अचार लगा लेते हैं तो और ये अचार सालों साल खराब नहीं होता बहुत ही हेल्दी है कभी भी आप ये अचार खा सकते हैं कितना भी डॉक्टर कुछ भी खाने को मना किया हुआ है ना तब भी आप ये अचार बनाकर खा सकते हैं आपको फ़ायदा ही करेगा नुकसान कभी नहीं करता है तो चलिए बातों बातों में मैं बताना भूल गई मैंने यहाँ पे नींबू लिया है और नमक लिया है नींबू को धोकर सुखा लिया है पानी में और यहाँ पर मैंने पानी लिया है पतीले में और पानी को काफ़ी बढ़िया से खौला लिया है और खौलाने के बाद उसे ठंडा कर लेंगे और यहाँ पे मैंने लिया है शीशे का जार दोस्तों नींबू का जो अचार होता है ना उसे शीशे के जार में ही बनाया जाता है क्योंकि नींबू में बहुत एसिड होता है तो शीशे के जार में ही इसे बनाने का कोशिश कीजिएगा और शीशे के जार में बहुत जल्दी ये गलता है मतलब अच्छे से तैयार भी हो जाता है तो शीशे के जार को काफ़ी बढ़िया से मैंने धोकर धूप में सुखा लिया था उसमें मैंने डाल दिया नींबू और नींबू डालने के बाद मैंने यहाँ पर डाला है नमक आप जो नमक खाना पसंद करते हैं वो वाले नमक आप इसमें डाल लीजिएगा और नमक का मात्रा थोड़ा ज़्यादा डालिएगा क्योंकि नींबू बहुत खट्टा होता है इस कारण से ये वाले अचार में नींबू में ज़्यादा नमक डाला जाता है तो मैंने तो नमक डाल दिया ठीक है जार में नींबू और नमक डाल दिया अब यहाँ पे ख़ास बात ये ध्यान रखना है अब इसमें मैं डालूँगी जो हमने पानी को खौला लिया था ठंडा कर लिया था वो इसमें डाल दूँगी ये अचार इस तरीके से कभी भी खराब नहीं होगा अगर आप पानी इसमें डालते हैं तो 10 साल 20 साल आप चलाइए बिल्कुल ही खराब नहीं होता है और पानी डालने के कारण हमारा जो नींबू का अचार है बिल्कुल ही स्पॉन्जी जूसी बनकर तैयार होता है अगर आपके घर में बहुत अच्छी धूप है तब तो पानी को बिल्कुल ठंडा करके आप इसमें डालिए पर कम मात्रा में धूप आती है तब थोड़ा सा गुनगुना ही इसमें डाल लीजिएगा अच्छे तरीके से इस तरीके से मिला लीजिएगा बहुत सारे लोग नींबू का अचार जब नमक वाले बनाते हैं तो क्या करते हैं कि सिर्फ़ नमक और नींबू डाल देते हैं और धूप में उसे मेल्ट होने के लिए रख देते हैं पर उससे क्या होता है कि नींबू जो है वो पचक जाता है और वो जूसी बनकर तैयार नहीं होता है लेकिन अगर आप पानी को खुला कर ठंडा करके इसमें डालेंगे ना बिल्कुल रसगुल्ले जैसा तैयार हो जाता है बनकर ठीक है अब हल्का सा कवर करके उसे धूप में रख देंगे लगातार उसे धूप में रख दीजिएगा दो से तीन महीने या चार महीने में बहुत ही बढ़िया सा अचार बनकर तैयार हो जाता है यहाँ पे हमारा अचार जो है बिल्कुल ही तैयार हो गया है मैंने इसमें नींबू में अदरक छिलका उतार कर स्लाइस काट कर डाल दिया था और हरी मिर्च को भी काट कर डाल दिया था इससे क्या होता है ना कि अदरक और मिर्ची खट्टा खट्टा सा हो जाता है अचार जैसा स्वाद आ जाता है तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है थोड़ा सा स्पाइसी भी बनकर तैयार हो जाता है तो आप इस तरीके से अदरक भी डाल सकते हैं नींबू में और मिर्ची भी डाल सकते हैं और इस तरीके से धूप में लगातार इसे रख लीजिएगा बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये जो तरीका है ना अचार बनाने का मेरी दादी का है मेरी दादी इसी तरीके से नींबू का अचार बनाती थी बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनता था स्पॉन्जी जूसी सा आप बहुत सारे अचार का रेसिपी हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं मैंने एक पर्सनली अचार का प्लेलिस्ट बनाया है जिसमें मैंने लिखा है अचार का वीडियो बहुत सारे उसमें कटहल का मिर्ची का आम का कूचा है बहुत सारे मैंने बनाया है आप देख सकते हैं जो हमने नींबू का अचार बनाया था ना ये वो रहा अब आप देख सकते हैं दो से तीन महीने के बाद मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ मैंने इसे बड़े जार में रख दिया था छोटे जार में मैंने दूसरे मिर्ची का अचार लगाया फिर मैंने क्या किया कि ये वाला अचार मैंने बड़े वाले जार में रख दिया आप देख सकते हैं ये कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है बिल्कुल ही स्पॉन्जी रसगुल्ले जैसा ये दस साल बीस साल अचार आप इसे रखिए जितना पुराना ये अचार होता है उतना ज़्यादा हमारे पेट के लिए लाभदायक साबित होता है तो आपको डॉक्टर ने अचार खाने को मना किया हो तो आप ये अचार बनाकर खा सकते हैं क्योंकि इसमें ना ही तेल होता है और ना ही मसाला होता है और साथ ही साथ हमारे पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है अगर आप अचार के दीवाने हैं ना तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाकर अचार खाइए हमारी वीडियो पसंद है रेसिपी पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब हाइप करना बिल्कुल ना भूलें मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियोज में राधे राधे